बैक टू माय चैनल। तो कैसे हो आप? और घड़ी में आप पहले टाइम देख लीजिए। यहाँ पर 10:15 हो चुके हैं, ये देखिए। और ऑलमोस्ट सभी ना सो चुके हैं। ये देखिए यहाँ पर रात सो चुका है। तो मेरे जो हबी है उसको उठा रहे हैं और आपको मैं बाहर का नज़ारा दिखाती हूँ, कितना अंधेरा है। तो हम ना सोने की तैयारी में थे और ये टी शर्ट देख रहे हो आप, ये थोड़ा सा गीला है, इस वजह से यहाँ पर मैंने डाला है सुखाने के लिए। तो राज ना नाटक कर रहा है, गोलियां नहीं ले रहा है, उसे खांसी हो रखी है थोड़ी। और हम ना सोने की तैयारी ही कर रहे थे। ये देखिए मैंने ना पिन भी निकाल ली है, तो बस सोने जा रही थी और मुझे हिचकी शुरू हो गई। तो मैंने सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं, क्योंकि बहुत सारी रिक्वेस्ट आती है ना मेरे चैनल पर। हर एक वीडियो के अंदर 2 कमेंट ऐसे होते ही है कि मैम आप ना हिचकी वाला वीडियो अपलोड कब करेंगी, कब आएगा कब आएगा। तो ये निकाल लेती हूँ, ये अच्छा नहीं लग रहा है ना। तो अभी मुझे हिचकी आ रही थी और अभी 10:30 बज चुके हैं। तो मैंने सोचा चलो यार कर लेते हैं, आप लोगों के लिए इतना तो मैं कर ही सकती हूँ। तो इस वजह से ना मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। बिकॉज मैं सो रही थी, मैं सोने ही जा रही थी, बट मुझे लगा कि नहीं यार हिचकी तो बार बार नहीं आएगी, तो चलिए वीडियो कर लेते हैं। तो मैं वीडियो बनाने लग गई। और मेरी जो हिचकी है ना उसका वॉइस इतना ज़्यादा बड़ा आता है और बहुत ही आवाज़ तो बड़ा आता ही आता, बट पेट में से ना जो मैं खाना वगैरह मैंने खाया होता है ना वो ऊपर तक यहाँ तक आ जाता है। तो बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से हिचकी आती है मुझे और मेरे पेट में दर्द होने लग जाता है। मतलब जब भी हिचकी आती है ना तो पूरा पेट का जो खाना वगैरह जो है ना उसके अंदर का जो मटेरियल है वो ऊपर आ जाता है। ऐसा मुझे लगता है कि ऊपर तक आ गया, गले तक आ गया। तो बस यही है। और क्या बताऊँ मैं, बहुत तो मेरा जो मोबाइल है ना वो ट्राइपॉड से निकल के नीचे गिर गया था। इस वजह से मैं ना उसे सेट कर रही थी, अच्छे से लगा रही थी। तो मैंने क्या किया है, अभी उसे एक रबर बैंड लिया है और ट्राइपॉड पर मैंने मोबाइल तो लगाया है, बट रबर बैंड से उसे ना थोड़ा सिक्योर कर दिया है। तो यही है मेरा इंडियन जुगाड़। तो मैं ना आज भूल गई थी रबर बैंड लगाना, तो मेरा जो मोबाइल है नीचे गिर गया था। इस वजह से मैंने थोड़ा सा शूट जो है कंटिन्यू नहीं किया, बीच में ही बंद हो गया था। तो मेरी जो हिचकियाँ हैं ना वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद आती है मुझे, पर जब भी आती है तो बहुत ही बड़ी और बहुत ही ज़ोर से आती है। तो मैं यही बोल रही थी कि मेरे पेट में दर्द होने लग जाता है। और मुझे हर एक वीडियो पर एक ये कमेंट तो होता ही है, प्लीज़ मैम हिस्कप वाला वीडियो अपलोड कीजिए, हिस्कप वाला वीडियो कब अपलोड करोगी, कब करोगी, कब आएगा। तो मैंने सोचा चलो आज मुझे हिचकी आ रही है तो कर लेते हैं वीडियो। और इतना मतलब आज तो अंधेरा है, अंधेरे में पता नहीं ये वीडियो कैसा शूट होगा, कैसा नहीं, इसकी क्वालिटी कैसी रहेगी। बट मैंने सोचा चलो यार कोई नहीं, कर लेते हैं, जैसी होगी वैसी होगी। तो कोई नहीं। तो प्लीज़ यार मेरे चैनल को अच्छे से अच्छे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को शेयर करो। मेरे चैनल पर अच्छे से अच्छे व्यू आए, इस वजह से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करो। और सब्सक्राइब करने के बाद भाग मत जाओ, मेरे हर वीडियो को वॉच करो, अच्छे से वॉच करो, फुल वॉच करो और मुझे फुल सपोर्ट भी करो। तो बहुत कम व्यू आते हैं और हिचकी वाले वीडियो पे ना ज़्यादा आ जाते हैं, बट पता नहीं मेरे दूसरे वीडियो पर क्यों व्यू नहीं आते हैं। और मैंने ना हेयर ऑयलिंग करी है, आप देख सकते हो। तो ये देखिए बहुत सारा मैंने ऑयल लगाया है आज।
तो मैं हर फ्राइडे या तो सैटरडे अपने हेयर में हेयर ऑयलिंग करती हूँ और उसके बाद सैटरडे को मैं हेयर वॉश करती हूँ। हर संडे मेरे हेयर वॉश होते हैं। तो मैं एक तो फ्राइडे एक तो सैटरडे ये 2 दिन में हेयर ऑयलिंग कर लेती हूँ। तो मेरा ये रूटीन है। सो कैसा लगा आप लोगों को आज का वीडियो? ज़्यादा लंबा तो नहीं बनाऊंगी, बस इतना ही। मुझे लगता है कि इतना ही ठीक है। और मेरी हिचकी अभी ज़्यादा मतलब ये हो रही है, अभी कम हो रही है। तो मुझे ना थोड़ा सा पानी पीने का फील हो रहा है कि मैं पानी पी लूँ। चलो मैं पानी पी लेती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है हिचकी की वजह से, तो मैं पानी पी लेती हूँ। तो फाइनली मैंने यहाँ पर मोबाइल रख देते हैं, टिका देते हैं। मैंने पानी पी लिया है और अभी मुझे लगता है कि मुझे हिचकी नहीं आएगी। अगर आएगी भी तो मैं वीडियो तो ज़्यादा लंबा नहीं कर सकती। इस वजह से मैं सोच रही हूँ कि अपना जो वीडियो है यहीं पर स्टॉप कर लेती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, मेरे कल के वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, बाय। टाइम देखिए आप, इतनी रात को कोई वीडियो बनाता है भला? चलो बाय बाय।